अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स। आज हम बनाएंगे चिकन तंदूरी राइस प्लेटर, जो बहुत ही मज़े का होता है और बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ आप इसे घर में बआसानी रेडी कर सकते हैं। इसके लिए जो चीज़ें मैंने ली हैं वो आप देख लें। मैंने लिया है 1 मीडियम साइज़ का चिकन। इसका वेट 600 to 700 ग्राम है। इसको मैंने वॉश कर लिया। उसके साथ मैंने लिया ज़ीरा पाउडर 1 टीस्पून, चिकन तंदूरी पाउडर 1 टेबलस्पून, सॉल्ट 1 टीस्पून, गार्लिक पाउडर 1 टीस्पून, जिंजर पाउडर 1 टीस्पून और कश्मीरी मिर्च पाउडर 1 टेबलस्पून। और उसके साथ है लेमन जूस 1 टेबलस्पून, योगर्ट 1 टेबलस्पून और ऑयल 2 टेबलस्पून। अब हम इन सब चीज़ों को चिकन में डाल के मैरिनेट कर लेंगे। सबसे पहले हम सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। लेमन जूस ऐड करेंगे और साथ ही ऑयल ऐड करके इसको अच्छी तरह मिक्स करके 2 आवर्स के लिए मैरिनेट कर देंगे। इस तरह इसको अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे कि मसाले उसके साथ अच्छी तरह लग जाएं। अब हम इसको कवर करके 2 आवर्स के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब हम एक पॉट लेंगे बिग साइज़ का और इसके अंदर इस तरह हम चिकन डाल देंगे। हमें जो पॉट लेना है वो थोड़ा बिग साइज़ का होना चाहिए कि हमारा चिकन सारा इस तरह उसके साथ नीचे लग जाए। अगर आप इसके लिए लेग पीसेस लेना चाहते हैं आप लेग पीसेस भी ले सकते हैं और इसी मेथड से आप उसको कुक कर लें। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट्स के लिए रख देंगे दम पे, बिल्कुल लो फ्लेम पे, कि इसके अपने पानी में ही ये कुक हो जाए। इसके अंदर हम कोई पानी ऐड नहीं करेंगे। अब हम राइस रेडी कर लेते हैं। उसके लिए जो मैंने चीज़ें ली हैं वो आप देख लें। मैंने लिया 3 कप चिकन स्टॉक। अगर आपके पास चिकन स्टॉक नहीं है तो आप इसी तरह गर्म पानी में 1 क्यूब चिकन का डाल के उसकी चिकन स्टॉक रेडी कर लें। उसके साथ है जिंजर 1 टेबलस्पून, ज़ीरा 1 टेबलस्पून, काली मिर्चें 1/2 टीस्पून, छोटी इलायची 3, दालचीनी की स्टिक 2 स्मॉल, 1 बड़ी इलायची और 1/2 टीस्पून अजीनोमोटो और उसके साथ ऑयल 1/3 कप और 2 कप मैंने राइस लिया जिसको मैंने हाफ एन आवर से वॉश करके सोक करके रख दिया। सबसे पहले हम एक पॉट लेंगे, उसके अंदर हम 1/3 कप ऑयल ऐड करेंगे और साथ ही इसके अंदर हम ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स सारी ऐड कर देंगे एक्सेप्ट चाइनीज सॉल्ट और इसको जस्ट हमने फ्यू सेकंड के लिए मिक्स करना है। इसको हमने ज़्यादा कुक नहीं करना, जस्ट इस तरह हमने इसको जस्ट फ्यू सेकंड के लिए मिक्स करना है। अब हम इसके अंदर चिकन स्टॉक ऐड कर देंगे और अजीनोमोटो ऐड कर देंगे और बॉईल होने के लिए इसको रख देंगे। उसके साथ मैंने लिया येलो फूड कलर और 1 टेबलस्पून वाटर। 1/4 टीस्पून हम येलो फूड कलर को 1 टेबलस्पून वाटर में मिक्स करके रख देंगे। राइस को बॉईल हो गया है। अब हम इस तरह राइस का वाटर ड्रेन करके इसके अंदर हम ऐड कर देंगे और इसको हाई फ्लेम पे कुक कर लेंगे। इस स्टेज पे आके आप इसमें सॉल्ट चेक कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक के अंदर सॉल्ट होता है, तो आपको अगर कम लगे तो आप ऐड कर सकते हैं।
ये देखिए राइस में बॉयल आ गया, इसका वाटर रिड्यूस हो गया। इसको हमने हाई फ्लेम पे सारा वाटर रिड्यूस कर लिया। अब हम स्टेज पे आके इसके अंदर येलो फूड कलर ऐड करेंगे इस तरह, और इसको 10 मिनट पे स्लो फ्लेम पे दम पे रख देंगे। ये देखिए चिकन गल गई है। इसको अब हम हाई फ्लेम पे भून लेंगे और इसका वाटर रिड्यूस कर लेंगे। ये देखिए चिकन हमने भून लिया और इसका वाटर भी रिड्यूस हो गया। इसके साथ हमने जो वेजिटेबल्स लिए हैं वो आप देख लें। मैंने लिया 1 कैरेट, जिसको मैंने इस तरह स्मॉल लॉन्ग पीसेस में कट कर लिया। उसके साथ है ग्रीन चिलीज 2, इसको भी मैंने इस तरह स्मॉल पीसेस में कट कर लिया। 1 ऑनियन, 1 बॉइल्ड एग, कैश्यू नट्स, 1 कैप्सिकम, 1/4 teaspoons black pepper and pinch of salt and 2 tablespoons oil। अब हम पैन लेंगे, उसके अंदर ऑयल ऐड करेंगे और साथ ही हम सारी वेजिटेबल्स इसके अंदर ऐड करके इसको जस्ट फ्यू सेकंड के लिए रोस्ट करेंगे। सॉल्ट एंड पेपर भी ऐड कर देंगे साथ ही, और इस तरह इसको हम रोस्ट कर लेंगे थोड़ा सा। ये देखें जी चावल रेडी हो गए, 10 मिनट हो गए। अब हम इनको ओपन करेंगे और इस तरह इनको साइड से खोल लेंगे। ये देखें कितने ज़बरदस्त खिले हुए चावल रेडी हुए हैं। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। मैंने इस तरह का बिग साइज की डिश ली है, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं बिग साइज़ की। इस तरह हम सबसे पहले इसके ऊपर राइस ऐड करेंगे। अब चिकन ऐड करेंगे। और वेजिटेबल इस तरह इसके ऊपर हम ऐड कर देंगे। इस तरह हम बॉयल एग के साथ इसको डेकोरेट कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त कलरफुल सा प्लेटर हमारा रेडी है। ये पार्टीज़ के लिए, फैमिली गेट टुगेदर के लिए आइडियल है और बहुत ही टेस्टी होता है। इसको मैंने रायते के साथ सर्व किया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना ना भूलिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।